अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? लोग ठीक ठाक होंगे। आज मैंने भी क्यों ना दिखाऊँ, आज हमारे यहाँ रेल मिली है बाहर और मेरे बेटे का टाइम हुआ हुआ है स्कूल का। मैंने कहा क्यों ना आपको दिखाऊँ, मेरे बेटे का छोटे बेटे का टाइम हुआ हुआ है वापसी का स्कूल से। और ये मेन रोड पे आती है उसकी बस, स्कूल बस। और मैंने कहा क्यों ना आज आपको अपनी स्ट्रीट दिखाई जाए, स्ट्रीट दिखाई जाए। और मेरे बेटे की अम्ब्रेला आज बड़ा रेनी भी है, बड़ा ही नाइस वेदर, बहुत अच्छा है। मुझे ये ऐसे वेदर बड़े अच्छे लगते हैं। ये देखिए ऐसी गार्बेज रखे होते हैं हम लोगों ने। एम्बुलेंस का बहुत शोर आना शुरू हो गया था तो मेरी बात कट गई थी। ये जिसके पास भी जा रही है खैरियत आफियत रखे उसके ऊपर। और मैं आपको दिखा रही थी गार्बेज, वो डे होता है और फिर वो आते हैं गार्बेज मैन और ट्रक आता है और वो सारा कुछ होता है। वहाँ पे लोग वेट कर रहे हैं अपने अपने बच्चों का, किसी की दादी, किसी का बाप, किसी का कोई कुछ ना कुछ आया होता है। Assalamu alaikum. How's your day? Good. Nice. But Huh? Mama. Why I'm not Stop making? recording. यहाँ मेरे बच्चों का गेमिंग टाइम शुरू हो चुका हुआ है। गेम प्ले करनी है, वीकेंड है तो इसलिए आज हमने लेट भी। Among Us. Which one game? Among Us. Among Us. You like it, this one game? इन्हें बड़ी पसंद है Among Us, Roblox। तो ये वीकेंड है तो पता है कि आज हम लेट सोएंगे, सुबह हमने जो है वो लेट जागना है। और जो है कारी की क्लास है वो भी तकरीबन 12 बजे है तो अपनी मर्ज़ी से उठेंगे, शावर लेंगे, नाश्ता वगैरह करेंगे। और मेरा दूसरा बेटा भी बिजी हुआ इस टाइम गेम के अंदर। He's shy. Yeah, my both sons are shy. No, I don't I'm not know. shy. Anik is shy. And why you say to mama, please don't make my video? ये बिजी हुआ है। अस्सलाम वालेकुम to everyone. इनको अभी उर्दू ज़रा इतनी ज़्यादा आती है, अभी थोड़ी बहुत ही आती है तो आहिस्ते से इंशाल्लाह इनको सिखा रहे हैं, बल्कि और आगे भी और भी सीखेंगे इंशाल्लाह ताला। और ये मेरा छोटा बेटा है और ये मेरा बड़ा बेटा जो कि बिजी है गेम के अंदर। Hi guys, my name is Anik. Please subscribe my mom channel. Also like, please. Please, and why you not smiling? आप हंस क्यों नहीं रहे हो? हंस क्यों नहीं रहे हो? Why you so serious? I'm serious. इस मेरे बेटे को उर्दू बहुत कम आती है और अंडरस्टैंड भी थोड़ी बहुत करता है, सारी नहीं उर्दू करता है, लेकिन इंशाल्लाह ताला आजकल कोशिश कर रहा है समझने की भी और बोलने की भी। और मुझे लगता है ये इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छी बोलना शुरू कर देगा। और अगर आप मेरे बच्चों की और अच्छी अच्छी बातें सुनना चाहते हैं और या उनकी मज़े की उर्दू सुनना चाहते हैं, इनकी उर्दू बहुत मज़े की, इवन कि आपको कभी मैं इनके कज़न्स की भी सुनाऊंगी उर्दू तो इतना मज़ा आता है उनकी बात करने में ना। और इंशाल्लाह ताला मैं आपको इनकी आगे और भी वीडियोस दिखाऊंगी, इसमें ये उर्दू के वर्ड्स बोलते होंगे। तो प्लीज़ लाइक माय चैनल, subscribe my channel, like my video. Allah Hafiz.